हेलो एवरीबॉडी, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज मैंने ऑर्डर किया था पीनट बटर। चलिए इसको अनबॉक्सिंग करते हैं, कैसा है देखते हैं। तो ये देखिए, ये इसका मैं इसको अनबॉक्स कर रहा हूँ अच्छे से। ये देखिए, पिंटोला पीनट बटर, पिंटोला पीनट बटर। तो ये इसका फिर से अगेन अनबॉक्सिंग है। बहुत अच्छी तरीके से सेफली पैकेजिंग किया गया है, जिससे किसी प्रोडक्ट का कोई नुकसान ना हो। बटर, this is content, this is information, this is the nutrition details, these are some points to know. So this is all new, my ordered Pintola high protein peanut butter. Thank you everybody, I like this product. तो ये देखिए, ये है मेरा ऑल न्यू पिंटोला पीनट बटर। दिस इज़ द फर्स्ट इम्प्रेशन ऑफ पिंटोला पीनट बटर। See this, I will detail it after testing it. Okay, thank you, have a nice day.